स्वागत है आप सबका एक नए वीडियो पे। और आज की वीडियो पे हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेसिक गेमिंग पीसी के बारे में। तो ये जो पीसी है AMD का बिल्ड है और विदाउट ग्राफिक कार्ड वाला। तो आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा या आपने टाइटल में पढ़ ही लिया होगा। ये जो बिल्ड है ये है 5600G Ryzen 5 5600G के साथ। तो ये काफ़ी बेसिक सा गेमिंग का सिस्टम है जहाँ पर ठीक ठाक से कंपोनेंट यूज किए गए हैं, लेकिन इसमें भी आप गेम खेल सकते हैं। काफ़ी कुछ मतलब गेमिंग के आप मज़े ले सकते हैं। और इस पीसी का जो बिल्ड का बजट है वो है 36,500। तो अगर आपका इस तरीके कोई बजट है और आप गेमिंग पीसी बनवाना चाहते हैं तो आप इस पीसी के साथ जा सकते हैं। और अगर आप इसमें मॉनिटर वगैरह इंक्लूड करते हैं, फुल पीसी सेटअप लेते हैं तो ये 50,000 52,000 तक में आपको फुल सेटअप मिल जाएगा, कीबोर्ड माउस और 24 इंच का जो मॉनिटर होता है उसके साथ में। तो ये जो बिल्ड है सिर्फ और सिर्फ 36,500 का है। अब बात करते हैं इसमें जो कंपोनेंट लगे हुए हैं, काफ़ी बेसिक सा है। एक बार इसका लुक ले लेते हैं, उसके बाद हम इसके कंपोनेंट्स के बारे में बात करेंगे। तो ये जो पीसी बना है DigitalOcean नेरोप्लेस में बना है। अगर आपको भी इस तरीके का कोई बिल्ड बनवाना है तो आप यहाँ पे आ सकते हैं, या फिर आप इनके वेबसाइट के जरिए ऑर्डर कर सकते हैं, या आप फ़ोन नंबर से इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो बात करते हैं इस बेसिक गेमिंग कंप्यूटर की। तो यहाँ पर AMD का 5600G यूज किया गया है, जो कि एक इनबिल्ट APU वाला प्रोसेसर है, जिसमें आपको अलग से ग्राफिक कार्ड नहीं लगाने की ज़रूरत है। बिना ग्राफिक कार्ड के भी आप इसमें बहुत सारे गेम ठीक ठाक लो सेटिंग में या मीडियम सेटिंग में खेल सकते हो। तो लो बजट में आप गेमिंग के मज़े ले सकते हो। तो ये 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर है, मतलब 1200 i5 12400 के आसपास है, लेकिन ये थोड़ा सा पुराना है। तो इसकी जो परफॉर्मेंस है थोड़ा सा उससे मतलब 19 रहती है। तो इसके भी रिव्यू ठीक ठाक ही हैं, मतलब आप बहुत सारे रिव्यूज इसके देख सकते हैं। इसमें आप बहुत सारे गेम खेल सकते हैं, लेकिन सेटिंग्स आपको लो या मीडियम रखनी पड़ेगी। तो इसको यहाँ पर पेयर किया गया है गीगाबाइट्स के B450M बोर्ड के साथ, जो कि M4 सॉकेट के साथ आने वाला बोर्ड है, जिसमें आपको 4 रैम स्लॉट्स मिल जाते हैं। ये भी एक ठीक ठाक सा बोर्ड है, जिसमें आपको सिंगल NVMe का स्लॉट्स मिल जाता है और PCI 3.0 का सपोर्ट मिल जाता है। उसके अलावा बाकी जो नॉर्मल फीचर्स हैं वो सभी आपको इस पे मिल जाते हैं। तो यहाँ पर रैम की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर कोर्सर की तरफ से वेंजेंस 16GB का सिंगल स्टिक लगाया गया है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके लिए यहाँ पे कोई अलग से कूलर नहीं लगाया गया है। तो जो इसके साथ आता है स्टॉक कूलर, उसी को यूज किया गया है, जिसकी वजह से इसका बजट मतलब काफ़ी कम हुआ है, राइट। तो उसके बाद यहाँ पर स्टोरेज की बात करें तो स्टोरेज के लिए यहाँ पर MSI की तरफ से जो NVMe आता है उसको यूज किया गया है। आप देख सकते हैं M390 250GB का NVMe है, जो कि इसको विंडोज़ वगैरह इंस्टॉल करने के लिए इनफ हो जाता है। तो बाद में यूज़र इसमें अपना जो हार्ड डिस्क है वो इसे ऐड करेंगे अपने आप ही। उनके पास हार्ड डिस्क है जो इसे इसमें ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो 1 TB तक का हार्ड डिस्क इसमें लगा सकते हैं। तो इन सब सिस्टम को, इसमें ग्राफिक कार्ड तो है नहीं, तो इस पूरे सिस्टम को पावर देने के लिए यहाँ पर जो पावर सप्लाई यूज़ किया गया है वो है एनटेक का जो एटम पावर सप्लाई आता है वो वाला यूज किया गया है 550 वॉट का, जो कि इनफ है इस सिस्टम के लिए। तो कुछ इस तरीके के कंपोनेंट यूज किए गए हैं। अब बात करते हैं लास्ट में कैबिनेट के बारे में। कैबिनेट भी यहाँ पर बेसिक कैबिनेट ही यूज किया गया है, जो कि एरोकूल की तरफ से आता है, जिसमें आपको प्री इंस्टॉल ओनली 1 फैन मिलता है LED में। इसमें RGB वगैरह इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। फ्रंट में आप देख सकते हैं जो स्ट्रिप है वो आपको मिल जाता है, और बैक साइड में एक फ़ैन लगा हुआ है यहाँ पर। इसके बदले आप दूसरा फ़ैन अगर चाहें तो लगा सकते हैं, और ऊपर भी आप एक फ़ैन लगा सकते हैं। तो कैबिनेट में 2 फैन की जगह है और स्टॉक कूलर लगा हुआ है। तो बेसिक कैबिनेट है, बेसिक सिस्टम है। तो इस तरीके से 36,500 में ये बन के रेडी हो जाता है। अगर आपका भी इस तरीके का बजट है तो आप इसे ले सकते हैं, जहाँ पर आप लो और मीडियम सेटिंग में बहुत सारे गेम्स खेल सकते हैं। ऑब्वियसली जितना हम बजट स्पेंड करते हैं वैसा ही सिस्टम बनता है, लेकिन ये भी एक गेमिंग सिस्टम है, इसमें भी गेम खेले जा सकते हैं। तो ये रियलिटी है। अगर आपके पास जितना बजट है, जितना आप इजीली स्पेंड कर सकते हैं, उतना ही आपको करना चाहिए। ज़्यादा खींचतान करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, राइट। या तो आपका रिक्वायरमेंट हो, कोई वर्क हो,
या फिर मतलब आपके पास इतना पैसा हो खुले में खर्च करने के लिए तो आप जो मर्जी ले लो, लेकिन अगर आपका बजट कम है तो आप इस पीसी के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे भी आप गेमिंग कर सकते हैं और गेम के मजे ले सकते हैं। तो मैंने आपको सारी चीज़ बता दिया। ये जो पीसी बिल्ड हुआ है डिजिटल नेरोप्लेस में बिल्ड हुआ है, जहाँ का डिस्क्रिप्शन में सारा डिटेल मिल जाएगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।